इसका कुछ फॉल्ट है, ना सेल्फ ले रहा है, ना सिग्नल हट रहा है, ना स्कैन हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। यही प्रॉब्लम। तो ACM BCM सब कुछ सही था। ये देखिए ACM चेंज कर लिए एक ठो, और ये इसका इमोलाइजर है, फिर भी पंचर ऑन नहीं हो रहा था। मीटर वीटर सब कुछ चेक करके देख लिया, ACM BCM PCM लवरा लहसुन फ्यूज बॉक्स रिले विले सब कुछ देख लिया, फिर भी पंचर स्टार्ट नहीं दे रहा था। लक्ष्मण भैया नमस्कार। इस गाड़ी में भैया ऐसा प्रॉब्लम आया था कि ये पकड़ में ही नहीं आ रहा था, ना हो रहा था स्कैन। बड़ा वाला स्कैनर भी लगा के देखा है, फिर भी स्कैन नहीं हो रहा है इसका। ये है बड़ा वाला स्कैनर, कुछ भी नहीं हो रहा था, ना स्कैन हो रहा था, ना सेल्फ ले रहा था, कुछ भी नहीं ले रहा था। तो प्रॉब्लम आप लोगों को लास्ट में दिखाएंगे। एक बहुत सा छोटा प्रॉब्लम था, और इसका इमोलाइजर बहुत महंगा आता है और मिलता नहीं है नया, और नया इमोलाइजर के बिना कोडिंग भी नहीं होता। तो इसके लिए पूरा लास्ट में दिखाएंगे, बहुत लोगों को काम आएगा, क्योंकि टाटा टियागो में ही ये सब फॉल्ट आता है, और बहुत फुल सेंसर वाला गाड़ी है ये, मतलब इमोलाइजर से फुल सिक्योरिटी है इसका। लास्ट में आपको प्रॉब्लम दिखाएंगे, बहुत ही मज़ेदार प्रॉब्लम है। ये ACM टेबल पे जाके भी चेक कर लिया मशीन से, अलग वायरिंग से सही आ रहा था, और कभी कभी लाइट भी आ रहा था। तो इसका प्रॉब्लम क्या था, बहुत ही मज़ेदार प्रॉब्लम, लास्ट में आप लोगों को बताएंगे। बॉक्स वॉक्स सब कुछ चेक कर लिया मैंने, देख सकते हैं। बॉक्स चेक कर लिए, बैटरी को भी उतार के दिखाते आप लोगों को। देखिए फ्यूज बॉक्स का वायरिंग सब घिसा पिटा है, यानी खोला था मैंने इसको, वायरिंग फाड़ा हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ से ACM तक पूरा चेक किया है, ACM तक देखिए वायरिंग फाड़ा हुआ है, ठीक है। ये देखिए ये वाला मेन रिले का ये होता है मेन रिले। अब वायरिंग सारा जगह पे सही है, प्रॉब्लम पकड़ में नहीं आ रहा है। देख सकते हो वायरिंग का हालत सब कुछ सही है, लेकिन प्रॉब्लम पकड़ में नहीं आ रहा है। पूरा लास्ट तक बने रहिए। गाइस क्या किया इसका पूरा डैशबोर्ड। तो गाइस प्रॉब्लम गाड़ी में था, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं था गाड़ी में, वायरिंग में ना रिले में ना कुछ में, कोई भी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं था। प्रॉब्लम था इसका इमोलाइजर में। इमोलाइजर इसका ज़्यादा कभी कभी सिग्नल नहीं ले रहा था चाबी से, तो इसका इमोलाइजर पेट्रोल से वॉश करके लगाया, तो फिलहाल अभी चल रहा है, स्टार्ट भी है। देखिए डैशबोर्ड खोल के पूरा कंफर्म हो लिया कि वायरिंग का पे कटा हुआ है कि नहीं, या प्रॉब्लम है कुछ भी, सब कुछ चेक करने के बाद इमोलाइजर वॉश किया। और इमोलाइजर मिलता नहीं है ज़्यादा जल्दी, और मैं इमोलाइजर के बिना कोडिंग भी नहीं होता, इसलिए इसका ऐसा किया, इमोलाइजर ही वॉश करके लगा दिया। फिलहाल अभी गाड़ी चल रहा है, गाड़ी स्टार्ट है और कुछ नहीं हो रहा।